भाई ये कोई चश्मा जो है वो कराची में निकल आया है और एकदम चश्मा फूट पड़ा है कराची के अंदर। ये देखें आप कैसा खूबसूरत है नज़ारा, जमीन में से पानी निकल रहा है और ये यूनिवर्सिटी रोड पे निकला है। ये देखें आप कैसा मज़ेदार ये चश्मा है और कराची यूनिवर्सिटी रोड पर जो है वो ये निकला है और बड़ा ही बेहतरीन नज़ारा है। ट्रैफिक जैम हो रहा है, ट्रैफिक की रवानगी पहले ही यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के काम की वजह से ख़राब है और अब ये जो बड़ा खूबसूरत मंजर है, जो चश्मा निकला है, चश्मा कुछ पड़ा है पानी की लाइन का, ये जो है ना बड़ा वीआईपी काम हो गया।